तो फिर से आ चुका हूँ दोस्तों वही जगह पे, कल जहाँ पे हमें बहुत सारे खिलौने मिले थे पर मेरे मन नहीं भरा कल के खिलौनों से। तो फिर आज आ चुका हूँ खिलौनों की तलाश में वही जगह में। दोस्तों मेरे अगली डेस्टिनेशन होने वाले है वही घर के अंदर, ये टूटा फूटा घर के अंदर। तो देख लो दोस्तों, टूटा फूटा घर, यहाँ पे हम आएंगे। अगर वीडियो में ज़्यादा से ज़्यादा रिस्पॉन्स आएगा तो हम ज़रूर इस घर के अंदर जाएंगे। तो देख लो दोस्तों, ये घर कितना डेंजरस है आप लोगों को दिखा देता हूँ। ये जंगल से भरा हुआ है पर सुना है इसके अंदर भी बहुत सारे खिलौने हैं, पर आज हम इसके अंदर नहीं जाएंगे। आज हम कल जहाँ से हमें खिलौना मिला था वही जाएंगे। हमें कल वहाँ से बहुत सारे खिलौने मिले थे पर आज तो कुछ नहीं दिखाई दे रहा है दोस्तों वहाँ पे। कल यहाँ से कैमरा घुमाते ही बहुत सारे खिलौने हमारी नज़र में आ गया था, पर यहाँ पे आज कोई भी खिलौना नहीं दिख रहा है दोस्तों। तो आगे जाकर देखना। हाँ दोस्तों, आज भी है, देखो सच में है दोस्तों, पर धूप बहुत तेज़ है। हमें जितना जल्दी हो सके, जितना खिलौना यहाँ पे पड़ा हुआ है फटाफट उठाना है और यहाँ से निकल जाना है दोस्तों। तो देख लो, यहाँ तो सच में खिलौनों से भरा हुआ है। ये देखो एक खिलौना यहाँ पे दिख रहा है, वहाँ पे वो देखो और है। हाँ दोस्तों, और भी है, वो देखो वहाँ पे खिलौना दिख रहा है कुछ। ये देखो। तो सबसे पहले हमें वो कलेक्टिंग बाकेट को निकालना है इसके अंदर से। देखो ये तो कलेक्टिंग बाकेट ही है, कितने अंदर है देखो जंगल की। तो चलो फटाफट निकाल लेते हैं। ये देखो दोस्तों, निकाल लिए हम कलेक्टिंग बाकेट। तो कलेक्टिंग बाकेट निकालते ही देखो कलेक्टिंग बाकेट के अंदर से क्या निकला है। तो दोस्तों कलेक्टिंग बाकेट के अंदर तो बहुत सारे व्हील्स है। इसका मतलब दोस्तों यहाँ पे आज हमें टूटा फूटा खिलौना ज़्यादा मिलने वाला है। तो जो भी मिले, जैसे भी मिले, खिलौना मिलना जस्ट हमें चाहिए और कुछ नहीं चाहिए। तो चलो, इतने ही व्हील्स तो यहाँ पे है, इसका मतलब हमें आज बहुत मेहनत भी करना पड़ेगा। दोस्तों आप लोगों से एक विनती है मेरा, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दे। इससे हमें बहुत ही मदद मिलने वाला है, बहुत ही ज़्यादा सपोर्ट भी मिलने वाला है और हिम्मत भी। तो दोस्तों सब कुछ आपके हाथ में ही है दोस्तों। मैंने आप लोगों को आते ही एक घर दिखाया था, उसके अंदर खिलौने बहुत सारे मिलते हैं मैंने सुना है, पर वहाँ जाने की हिम्मत मुझे तभी आएगा जब आप मेरे 1K सब्सक्राइब कंप्लीट कर दोगे। तो जल्दी से मेरा 1K सब्सक्राइब कंप्लीट कर दो, मैं उस घर में जाने के लिए रेडी हूँ, चला जाऊँगा अगर मेरा 1K सब्सक्राइब कंप्लीट हो जाए तो। सबसे पहले कहाँ से शुरुआत करूँ दोस्तों? सबसे पहले शुरुआत करता हूँ यहाँ से ही। तो देख लो दोस्तों, ये कौन सा खिलौना है, इसे थोड़ा ध्यान से देखो। अरे भाई, यहाँ से देखो टूटा हुआ है, इसका व्हील तो यहाँ से टूट के निकल गया है। और देखो इसमें तो 3 व्हील गायब है दोस्तों। ये एक JCB है, बिल्कुल बढ़िया कंडीशन में है। देखो इसका जस्ट ये व्हील हमें ठीक करना है और आगे का 2 व्हील तो शायद बाकेट के अंदर ऐसा वाला व्हील हमने देखा है। तो जो भी हो, हमें व्हील तो मिल चुका है और बाकी कंडीशन इसका बढ़िया ही है दोस्तों। इसमें और कोई किसी तरह का खराबी हमें नज़र में ही नहीं आ रहा है। तो चलो फटाफट हम इसे बाकेट के अंदर ही ले लेते हैं। ये देखो बाकेट के अंदर डायरेक्टली ले लिया, यहाँ पे रख दिया। और देखना है और क्या क्या खिलौना यहाँ पे मौजूद है। ये देखो वहाँ पे एक खिलौना है, तो सबसे पहले ये हमारे हाथ के सामने है तो हम इसे ही निकालेंगे। ये कौन सा खिलौना है इसे थोड़ा देख लो दोस्तों। ये देखो, अरे ड्राइवर साहब हमें दिख रहा है, देखो इसका मुंडी हमारी तरफ घुमा लिया। ड्राइवर साहब सामने देखो, नहीं तो एक्सीडेंट करवाइट हो गए। ये देखो दोस्तों, ये एक मिनी ट्रैक्टर है, यहाँ पे लिखा भी हुआ है मिनी ट्रैक्टर। मिनी ट्रैक्टर का आगे का व्हील गायब है, पीछे का 2 व्हील इसमें मौजूद है और किसी भी तरह का इसमें खराबी या टूटा फूटा मेरी नज़र में तो नहीं आ रहा है दोस्तों। आप लोगों की नज़र में आ रहा है तो देख लो दोस्तों, ध्यान से आप लोगों को एक बार दिखा देता हूँ। फुल खिलौना मैं दिखा देता हूँ, घुमा कर भी दिखा देता हूँ। कहीं से भी ये और टूटा फूटा नहीं है दोस्तों, ये बिल्कुल परफेक्ट कंडीशन में है। जस्ट इसका आगे का व्हील लगना बाकी है। तो चलो जो भी हो, हम बाकेट के अंदर ही इसे ले लेते हैं। बाकेट के अंदर ले लिया। और देखो दोस्तों, यहाँ पे हमें और एक खिलौना दिखा था। ये देखो दोस्तों, देख लो, ये है और एक खिलौना। अरे भाई, ये तो एक CNG वाला ऑटो रिक्शा है। इसका स्टिकर गल चुका है, शायद बारिश में बहुत दिन से भीगा है। यहाँ पे देखो, इसकी वजह से स्टिकर सब धुल गया है, सब उठ चुका है यहाँ से। पर इसका प्रॉब्लम दिख गया मुझे, इसका पीछे का एक व्हील गायब है। आगे का व्हील है और एक साइड का व्हील है, लेफ्ट साइड का व्हील इसका मौजूद है। बाकी कंडीशन इसका बढ़िया ही लग रहा है दोस्तों, कहीं से भी और टूटा फूटा नज़र में ही नहीं आ रहा है। तो चलो इसे भी हम बाकेट के अंदर ही रख देंगे। ये देखो बाकेट के अंदर रख दिया। 3 खिलौना हमने ले लिया बाकेट के अंदर। और देखो दोस्तों, ये कौन सा खिलौना है इसे थोड़ा देख लो। तो देखो दोस्तों, ये कौन सा खिलौना है, ये है ऑयल टैंकर ट्रक। दोस्तों हम एक ऑयल टैंक, अरे भाई यहाँ से खुला हुआ है, देखो ऑयल टैंकर ट्रक का ऑयल टैंक यहाँ से खुला हुआ है और इसका पीछे का 2 व्हील यहाँ से गायब है। पर बाकेट के अंदर ऐसा वाला व्हील ना मैंने देखा हुआ हूँ। तो जो भी मिला है, जैसे भी मिला है, देखो हम यहीं पे ही इसका पीछे का
टैंक अटैच कर दिए दोस्तों। ये देखो इसका टैंक अटैच कंप्लीट हो चुका है यहाँ पे। पर हम इसका व्हील चेम्बर में हम एक किसी साफ़ सुथरा जगह में बैठ के अटैचमेंट करेंगे। अभी के लिए इसे बाकेट के अंदर ही रख देता हूँ। तो देखो बाकेट के अंदर चला गया, ये देखो बाकेट के अंदर रख दिया। और देखना है आसपास और कोई खिलौना है क्या। नहीं दोस्तों, मुझे तो यहाँ पे और किसी तरह का खिलौना नज़र में नहीं आ रहा है। इस साइड में यहाँ पे खिलौना है, देखो ये बहुत ही अंदर है, हमें थोड़ा जंगल हटा कर ही देखना पड़ेगा क्योंकि जंगल में कुछ भी हो सकता है दोस्तों। अरे देखो यहाँ से कीचड़ भी लगा हुआ है, तो क्या हुआ, कीचड़ लगा हुआ तो हम साफ कर लेंगे इसे। तो देख लो दोस्तों, ये है हमारा, क्या है ये, पुलिस ट्रक। दोस्तों हमें एक पुलिस ट्रक मिला है, वो भी बिल्कुल बढ़िया कंडीशन में। इसका भी पीछे का 2 व्हील गायब है। ये एकदम ऑयल टैंकर की तरह सेम टू सेम बॉडी है, इसका व्हील भी इसका ऑयल टैंकर जैसा ही है दोस्तों। बहुत ही बढ़िया कंडीशन में है। देखो इसमें एक ड्राइवर है और यहाँ पे भी एक ड्राइवर है, 2 ड्राइवर मिलके इसे ऑपरेट करता है। ये है इसका कार का ड्राइवर, सॉरी ट्रक का ड्राइवर। और देखो दोस्तों ये है इसका पीछे का ये क्रेन का ड्राइवर। जो भी हो हम इसे बाकेट के अंदर डायरेक्टली रख देते हैं। तो देखो बाकेट के अंदर रख दिया। अब दोस्तों हमें और एक बार आसपास देख लेना है क्योंकि हमें कोई भी खिलौना यहाँ से मिस करके घर चला नहीं जाना है दोस्तों। वो देखो वहाँ पे खिलौना दिख रहा है, तो चलो उसे पहले निकालते हैं। ये कौन सा खिलौना है, इसे थोड़ा ध्यान से देखो, आ जाओ। ये देखो दोस्तों, ये है, क्या है, ये तो टैक्सी लग रहा है दोस्तों। ये एक टैक्सी है, पीले कलर का टैक्सी है, येलो कलर का। बहुत ही बढ़िया लग रहा है दोस्तों। इसका कंडीशन भी बहुत बढ़िया है। देखो एक भी व्हील इसमें से मिसिंग नहीं है, ये बिल्कुल परफेक्ट कंडीशन में ही हमें मिला है दोस्तों। देखो इसका 4 व्हील ही इसमें अटैच किया हुआ है, बहुत बढ़िया कंडीशन में है। तो चलो जो भी हो जैसे भी हो हम बाकेट के अंदर रख देंगे। तो बाकेट के अंदर रख दिया। देखो बाकेट फुल भी हो चुका है। और देखो दोस्तों यहाँ पे और 2 खिलौना है, इसे पहले देखते हैं। ये कौन सा खिलौना है भाई, ये तो एक साइकिल है। बहुत बढ़िया एक साइकिल मिल चुका है। देखो दोस्तों सपोर्टर व्हील के साथ, सपोर्टर व्हील बहुत काम का चीज़ है दोस्तों, बिगिनर्स के लिए बहुत ही काम का चीज़ है। साइकिल जो पहला नया सीखने वाले हो ना दोस्तों, ये सपोर्टर व्हील आपके काम में बहुत ही काम का चीज़ है दोस्तों, बहुत काम में आने वाला है। तो दोस्तों आप साइकिल चलाओगे अकेला ही, जस्ट इस सपोर्टर व्हील की मदद से, किसी को भी पकड़ने की ज़रूरत नहीं है पीछे से। तो दोस्तों जैसे हो हमें ये बहुत बढ़िया कंडीशन में एक साइकिल मिल चुका है, येलो एंड ग्रीन कॉम्बिनेशन में। इसे हम बाकेट के अंदर ही रख देते हैं। ये देखो बाकेट के अंदर रख दिए, बाकेट के अंदर चला गया। अब देखो दोस्तों यहाँ पे कहा गया, ये देखो बहुत ही गर्मी लग रहा है यार, बहुत ही गर्मी है, बहुत ज़्यादा गर्मी है। तो देखो दोस्तों ये है एक CNG वाला ऑटो रिक्शा, वो भी छोटा ऑटो रिक्शा, इसे मिनी ऑटो रिक्शा भी बोल सकते हो आप लोग। ये एक मिनी ऑटो रिक्शा है, बहुत ही बढ़िया कंडीशन में है। इसमें भी कोई तरह का खराबी या टूटा फूटा कुछ नहीं है, ये बिल्कुल परफेक्ट कंडीशन में। तो परफेक्ट कंडीशन में है तो हम इसे और भी ज़्यादा परफेक्ट बना देंगे बाकेट के अंदर रख के। ये देखो इसे हम बाकेट के अंदर रख दिए। तो देख लो दोस्तों हमारा बाकेट बिल्कुल फुल भी हो चुका है। अब देखना है बाकेट बंद होता है कि नहीं। दोस्तों बाकेट तो बंद नहीं हो रहा है, तो हमें ऐसा ही ले जाना पड़ेगा। किसी एक सेफ जगह में जाएंगे, वहाँ पे बैठ के आप लोगों को अटैचमेंट करके इन सभी खिलौनों को नया बना के दिखाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो हमारे साथ बने रहो, चैनल को सब्सक्राइब करके, वीडियो को एक लाइक करके। तो मिलेंगे अटैचमेंट पॉइंट पर, तब तक के लिए बाय बाय। तो देखो दोस्तों हम अटैचमेंट पॉइंट पे पहुंच भी गए। यहाँ पे बैठकर हम अटैचमेंट करने वाले हैं क्योंकि यहाँ पे थोड़ा छाँव है दोस्तों, हमें धूप नहीं लग रहा है, इस वजह से यहाँ पे बैठ चुका हूँ हम। ये देखो दोस्तों ये आज का हमारा खिलौनों का कलेक्शन। तो फटाफट हम खिलौना बाकेट के अंदर से बाहर निकाल लेते हैं अटैचमेंट के लिए। तो अभी तक आप लोगों ने अगर सब्सक्राइब नहीं किया हो ना दोस्तों, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। ये देखो दोस्तों ये ऑयल टैंक का ट्रक है, ये है टैक्सी, ये है CNG वाला ऑटो रिक्शा, और ये है JCB, और ये है मिनी ट्रैक्टर, और ये है ऑटो रिक्शा, मिनी ऑटो रिक्शा। तो देख लो दोस्तों हमारा आज का खिलौना का कलेक्शन आप लोगों के सामने ही है। जो हमने कलेक्ट करके ले आए ना दोस्तों, सब कुछ आपके सामने। टोटल हमें खिलौना मिला है, एक बार आप लोगों को काउंट करके बता देता हूँ। ऑटो रिक्शा 1, सिटी पुलिस ट्रक 2, ऑयल टैंकर 3, मिनी ट्रैक्टर 4, ये है हमारा साइकिल 5, और ये JCB 6, ये मिनी ट्रैक्टर 7, और ये टैक्सी है 8। हमें टोटल आज 8 खिलौना मिला है। हमें 8 खिलौनों को अटैचमेंट करना है। तो सबसे पहले हम अटैचमेंट कर देते हैं ये JCB का। देखो यहाँ से व्हील के अंदर से रॉड निकल गया है दोस्तों। देखता हूँ एक बार कोशिश करके कि ठीक कर पाता हूँ कि नहीं। तो दोस्तों देख लो ये
ठीक भी हो चुका है। मेरे मतलब मुझसे जितना हो सके मैंने कोशिश करके इतना ठीक हो पाया। पूरा तो ठीक नहीं कर पाएंगे क्योंकि यहाँ से छेद हो चुका है दोस्तों। अब हमें नेक्स्ट व्हील इसका अटैच करना है, तो इसका व्हील हमें बकेट के अंदर से ढूंढना है। ये देखो इसका व्हील भी मिल चुका है, और 2 व्हील चाहिए, तो और 2 व्हील ये तो नहीं है दोस्तों, ये हाँ दोस्तों ये देखो ये जेसीबी का व्हील है। तो दोस्तों हमें क्या करना है, ये रॉड वाला व्हील को इस छेद में से अंदर डालना है। ये देखो छेद में से डालकर दूसरी साइड से निकाल लेना है। ये देखो निकाल लिए हम, ये देखो यहाँ से निकल गया 2 रॉड। अब क्या करना है, ये देखो पीछे वाला व्हील को एक बार देख लो और आगे वाला व्हील को देख लो दोस्तों, दोनों का डिफरेंस है। जस्ट ये आगे का व्हील थोड़ा छोटा है, ये पीछे की मुकाबले पीछे का व्हील थोड़ा सा बड़ा है दोस्तों। ये देखो हम पहले पीछे का व्हील अटैचमेंट कर दिए रॉड के अंदर, और ये देखो ये है हमारा आगे का व्हील, ये भी रॉड के अंदर डाल दिए। देखो जेसीबी बिल्कुल कंप्लीट होकर आपके सामने ही हो चुका है रेडी। तो इसे हम साइड में रख देते हैं। देखो दोस्तों जेसीबी साइड में चला गया, फर्स्ट खिलौना हमारा कंप्लीट हुआ। अब आते हैं हमारा ये वाला मिनी ट्रैक्टर की तरफ। मिनी ट्रैक्टर का प्रॉब्लम दोस्तों था, मिनी ट्रैक्टर का प्रॉब्लम है इसका आगे का व्हील खुला हुआ है। बाकी कंडीशन इसका मस्त है दोस्तों। देखो ड्राइवर सब हम जिधर भी बैठते ये बार बार मुंडी उस तरह घुमा लेते हैं। हमें देखकर क्या होगा, आप सीधा देखिए तो आप ठीक तरीके से आप ये ट्रैक्टर ऑपरेट कर पाओगे, नहीं तो आप ड्राइवर से इस्तीफा दे दीजिए दोस्तों को दे दीजिए इस्तीफा। इसे बोल रहा हूँ दोस्तों ये ड्राइवर को, क्योंकि ये ट्रैक्टर को हमें ठीक ठाक रखना है, कहीं से भी तोड़ना नहीं है फोड़ना नहीं है, क्योंकि एक्सीडेंट करेगा तो ये टूट जाएगा। तो चलो इसे जितना बोल दिया। अब देखो दोस्तों इसका हमें व्हील ढूंढना है आगे का। ये देखो इसका आगे का व्हील भी हमें मिल चुका है, ये यहाँ पे इसका व्हील है। पर ये आगे की व्हील देखो और पीछे की व्हील देखो कितना डिफरेंस है दोस्तों। ये कितना छोटा है, इसके अंदर रख कर देखता हूँ, इससे भी छोटा। ये देखो ये ट्रैक्टर की एलॉय से भी छोटा है दोस्तों। ये बहुत बुरा हुआ ये ट्रैक्टर के साथ। तो चलो इसे हम ये देखो रॉड को जस्ट इस छेद में डाल देते हैं, दूसरे साइड के छेद से निकाल लेते हैं। ये देखो निकाल लिए, ये देखो यहाँ से निकल गया। तो दोस्तों अब हमें एक काम करना है, इस रॉड में ये इसका नेक्स्ट व्हील को जस्ट डाल देना है। तो दोस्तों देखो डालने से बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है। ये देखो ये ट्रैक्टर बिल्कुल रेडी है। तो ट्रैक्टर रेडी है तो ट्रैक्टर को भी हम साइड में रख देंगे। ये देखो साइड में रख दिए, 2 खिलौना कंप्लीट कर दिया हम अभी तक। और देखो दोस्तों हमारा नेक्स्ट अटैचमेंट होने वाला है ये ऑयल टैंकर ट्रक का। ऑयल टैंकर हमें जब मिला था ना यहाँ से खुला हुआ था, तो खुला हुआ था हम फिर से जोड़ दिए यहाँ पे, वहाँ पे ही जोड़ दिया। अब यहाँ आके थोड़ा और टाइट कर देते कि एकदम ही परमानेंटली ये जुड़ जाए, फिर से ना खोले। नहीं दोस्तों ये और नहीं खुल रहा है दोस्तों, एकदम टाइट हो चुका है। तो देखो दोस्तों यहाँ पे इसका व्हील चेंबर है, ये देखो व्हील चेंबर। अब व्हील चेंबर को क्या करना है दोस्तों, इस व्हील से भर देना है। ये देखो 2 व्हील हम हाथ में ले लिए, ये व्हील चेंबर में जस्ट बैठाया, ये देखो बैठा दिया, ये देखो बैठा दिया। अब क्या करना है दोस्तों, उंगली से जस्ट दबाना है। ये देखो दबा दिया दोस्तों, बिल्कुल परफेक्टली ये अटैच भी हो चुका है। एकदम सिंपल है ये ऑयल टैंक का ट्रक का अटैचमेंट। ऑयल टैंक का ट्रक बिल्कुल बनकर आपके सामने ही रेडी है, तो हम इसे भी साइड में रख देते हैं। तो देखो दोस्तों ये भी हम साइड में रख दिए। 3 खिलौना हमारा अभी तक अटैचमेंट कंप्लीट हो चुका है। अब आते हैं नेक्स्ट अटैचमेंट जो कि है सिटी पुलिस ट्रक का अटैचमेंट। सिटी पुलिस ट्रक का प्रॉब्लम क्या था दोस्तों, ये देखो यहाँ पे लिखा हुआ था सिटी पुलिस ट्रक, और यहाँ पे जस्ट सिंपली लिखा हुआ है पुलिस ट्रक। दोस्तों ये शायद बहुत भीग चुका है, इस वजह से इसका स्टिकर भी थोड़ा जल चुका है। तो दोस्तों ये देखो इसका अटैचमेंट भी सेम टू सेम होने वाला है। तो हम इसे सिंगली करके आप लोगों को दिखाते हैं, पहले एक करके दिखाते हैं, उसके बाद दूसरा दिखाएंगे। ये देखो व्हील चेंबर में बैठा दिया, हल्के हाथों से जस्ट प्रेस कर देना है दोनों उंगली को एक साथ। दोनों उंगली नहीं दोस्तों, दोनों चेंबर में एक साथ बैठा देना है। अरे दोस्तों ये क्या कर दिया हम, कोई प्रॉब्लम हो चुका है शायद। हाँ दोस्तों यहाँ से टाइट हो चुका है, तो चलो कोई बात नहीं, ठीक हो जाएगा। और ये देखो दोस्तों नेक्स्ट व्हील भी सेम प्रोसेस से इसे अटैच कर देना है। ये देखो हल्के दबाने से ये अटैच हो जाएगा दोस्तों, ये अटैच हो भी चुका है। तो सिटी पुलिस ट्रक भी हमारा रेडी हो चुका है। सिटी पुलिस ट्रक को भी हम इस साइड में रख देंगे, दोनों खिलौनों को बीच में। तो दोस्तों रख दिया दोनों खिलौनों की साइड में, दोनों खिलौनों को बीच में रख दिया। और ये देखो दोस्तों आते हैं हमारा नेक्स्ट अटैचमेंट जो कि है हमारा आखिरी वाला अटैचमेंट। ये है हमारा CNG वाला ऑटो रिक्शा का अटैचमेंट। CNG वाला ऑटो रिक्शा का अटैचमेंट होने वाला है। ये देखो इसका व्हील भी हमें मिल चुका है, बाकेट बिल्कुल खाली हो चुका है। ये ही अटैचमेंट हमारा बाकी था। ये देखो जस्ट यहाँ पे सिंपली व्हील को डालने से ये बिल्कुल परफेक्टली अटैच भी हो गया। तो दोस्तों अटैच हो गया, तो अब ज़्यादा देरी नहीं करते हुए हम इसे भी साइड में रख देंगे। ये देखो दोस्तों ये हमारा ऑटो रिक्शा को हम साइड में रख दिए। टोटल हमारा 5 खिलौना रेडी हो चुका है, और किसी भी तरह का अटैचमेंट बाकी नहीं है दोस्तों। अटैचमेंट बाकी नहीं है तो हम ये बाकेट को सीधा करके बंद कर देते हैं।
बाकेट को उस साइड में रख देते हैं। देखो दोस्तों 5 खिलौने अटैच हो चुके हैं। और ये देखो दोस्तों ये है हमारा बढ़िया मिला हुआ खिलौना जो कि है टैक्सी का कंडीशन बिल्कुल बढ़िया था दोस्तों, इसमें भी कोई ख़राबी नहीं था, ये बिल्कुल परफेक्ट कंडीशन में था। परफेक्ट कंडीशन में था तो इसे हम सामने रख देंगे जेसीबी का। और ये देखो दोस्तों ये है ऑटो रिक्शा। ये देखो ऑटो रिक्शा का प्रॉब्लम क्या था, ऑटो रिक्शा का भी कोई प्रॉब्लम नहीं था। ये सीएनजी वाला ऑटो रिक्शा ही है दोस्तों, जस्ट ये मिनी ऑटो रिक्शा है दोस्तों। देख लो ये मिनी ऑटो रिक्शा क्यों बोल रहा हूँ, ये है हमारा मिनी ऑटो रिक्शा, ये है बड़ा वाला ऑटो रिक्शा। कितना छोटा है डिफरेंस तो है, इस वजह से ही बोल रहा हूँ दोस्तों ये मिनी ऑटो रिक्शा है। तो और देख लो दोस्तों ये है हमारा आखिरी वाला खिलौना आज का, ये है हमारा साइकिल। सपोर्टर व्हील के साथ ही मिला है, बहुत बढ़िया है ये साइकिल, देखने में भी येलो एंड ग्रीन कॉम्बिनेशन में सच में बढ़िया लग रहा है। तो चलो इसे हम सामने रख देते हैं ट्रैक्टर का। तो दोस्तों देख लो हमारा आज का खिलौना दिखाना कंप्लीट हुआ। जो जो टूटा फूटा खिलौना था सब हमने अटैच करके आप लोगों के सामने रख दिया। तो दोस्तों ऐसे ही मज़ेदार वीडियो के लिए हमारे चैनल को हर रोज़ फॉलो करें, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को एक लाइक कर दे। और हाँ दोस्तों, वीडियो की शुरुआत में मैं बताया था, आप लोगों को एक घर भी दिखाया था। अगर आप लोगों के इस घर के अंदर देखना है क्या घर के अंदर क्या है, खिलौना मिलता भी या नहीं, तो फटाफट हमारे चैनल को 1K कंप्लीट कर दो, 1000 सब्सक्राइब कंप्लीट कर दो, उसके बाद हम चलेंगे उस घर के अंदर। ठीक है दोस्तों, तो मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, बाय बाय।